नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? सभी ठीक होंगे। तो दोस्तों हम जा रहे हैं विशाखापट्टनम। ज़्यादा दूर तो है नहीं, बहुत ही करीब है उसके। और ये मेरा उस्ताद सो रहा है और ये मैं गाड़ी चला रहा हूँ। चलाते चलाते हमें आने लगी नींद, क्योंकि मैं पीने लगता हूँ चाय। चाय पी के अब आने लगता हूँ मैं अपनी गाड़ी की तरफ। ये मेरी गाड़ी साइड में खड़ी है और मैं पहुँच जाता हूँ कंपनी में, क्योंकि ये नाइट का व्लॉग है ना, इसलिए यहाँ पर कोल्ड ड्रिंक वगैरह बनती है। और ये हमारी गाड़ी यहाँ पर अनलोड होती है इस मशीन से। अनलोड होके अब हम जाने लगते हैं अपनी होटल पे, क्योंकि हमें खाना भी खाना है। भूख लग रही बहुत तेज़। काफ़ी देर बाद अब हम पहुंच जाते हैं होटल पे।